क्या नाम है आपका? मेरा नाम बलदेव है जी। आज बेमौसमी जैसे आप ये बारिश हुई है, बारिश के दौरान आपकी फसल पे जैसे क्या दिक्कत आ रही है? दिक्कत ये आ रही है जी, आज शनिवार से आज कम से 5-6 दिन हो गए यहाँ पड़ी हुई है। सेलर वाले आते हैं, इसको रिजेक्ट करके चले जाते हैं। अब बेमौसमी बारिश और कुछ अपना फंगस वगैरह की बीमारी, हल्दी पीली हल्दी, इनसे परेशान थे। कुछ उससे जीरी खत्म हो गई और कुछ आकर के यहाँ मंडी में जगह नहीं है, यहाँ बाहर आकर के अपना ब्रह्मसौर के तट पे गिरी हुई है। यहाँ पानी की निकासी नहीं थी, हमारी जीरी बह करके कुछ नाले में चलेगी। हम तो बहुत परेशान है, ना कोई खरीद हो रही है, ना कुछ, ना लेना ना देना। सरकार बड़े बड़े वादे करती है, क्या करें जी, बहुत परेशान है हम तो। हमारा क्या समस्या का समाधान होगा जो हमारी जीरी बह करके चलेगी? किसान क्या करे, कहाँ रोए किसान जाकर के, बताएं आप। सेलर वाले आते हैं, रेट नहीं लगाते बिल्कुल भी। सरकार का रेट 2390 रुपये है और यहाँ आकर के 1600 रुपये रेट बताते हैं। क्या करें बताओ, कहाँ जाएं? इसका कौन जिम्मेदार है आज बताइए? खुदकुशी करें, बताओ क्या करें? कितनी क्विंटल आपकी जीरी थी? मेरी 4 किले जमीन की दीजिए, कम से कम मैं कह रहा हूँ आधी जीरी बहगी है इसमें से। बताओ क्या करें? नाले में से बह करके चलेगी, बताओ कहाँ तक रोके हम, क्या करें? सारी ये पड़ी हुई है पीछे। किन कारणों से मंडी में उठान नहीं हो रहा, जो मंडी में शेड के नीचे जगह खाली नहीं है? बस इन्हीं के कारण हो रहा है कि सेलर वाले खरीद नहीं कर रहे जी, अपनी मनमानी कर रहे हैं। अगर सेलर वाले तुरंत प्रभाव से उठाएं, अपना खरीदारी सही करे तो कोई दिक्कत नहीं है। जीरी उठाने में क्या दिक्कत आ रही है? मंडी में भी जगह नहीं है, यहाँ ऐसे ही माल पाया, परेशान हो रहे हैं। आज 10-10 दिन हो गए जिम्मेदारों को यहाँ पड़े हुए, क्या करें? सरकार कह रही है कि उठान सही ढंग से हो रहा है। नहीं, कोई यहाँ सरकार आए ना, हमें बताए यहाँ से कहाँ ठीक ढंग से हो रहा है। अगर ठीक ढंग से होता तो हमारी जीरी आज 5-7 दिन से पड़ी हुई है, तो यहाँ क्यों ऐसा होता? तरपाल की व्यवस्था थी? तरपाल की व्यवस्था कुछ नहीं है। जो हमारे पास मतलब है पर्याप्त मात्रा में वो डालते हैं, पर पानी के बहाव से तो तरपाल से नहीं बनती ना बात है। पानी का बहाव ले गया जीरी को, नालों में चलेगी जीरी, क्या करें हम बताएं? कितनी जीरी का नुकसान हुआ आपका? लगभग मान लो कि 4 किले में से 2 किले का तो नुकसान हो गया। 2 किले की तो जीरी बह गई हमारे पास में। कुछ पहले ही बीमारी से खराब थी जीरी, क्या करें? क्या नाम था और कहाँ से? मेरा बलदेव है, गांव दुराला से हूँ। हाँ जी, आज एकदम बारिश अचानक तेज शुरू हो गई है, जिससे आड़तियों द्वारा तरपाल वगैरह से पूरा प्रबंध किया हुआ था, उन्होंने फसल को ढका है। और किसान भाइयों से हमारी यही अपील है, अभी 1-2 दिन जब तक मौसम ख़राब है तो अभी फसल लेकर मंडी में ना आए। जब मौसम खुल जाए थोड़ा सा फसल तभी लेकर आए। और हाँ जी, अब तक 7,43,000 क्विंटल के करीब खरीद हो चुकी है। हाँ जी। तो सर, जो खुले आसमान में सर जिनकी फसल है गीली हो चुकी है सर, किसान भाइयों से क्या अपील है? ऐसा है, मोस्टली आड़तियों ने फसल को ढका ही है। कोई 1-2 डेयरी हैं, बारिश एकदम और तेजी से आने के कारण जो कुछ एक डेयरियां नहीं ढक पाए उनको वो इकट्ठा कर रहे हैं, उनकी संभाल कर रहे हैं। अगर अभी बारिश ना आए, आगे मौसम ना हो तो इनका इतना नुकसान नहीं होगा। किस तरह की कोई शिकायत तो नहीं आई किसी तरपाल? नहीं, हम राउंड लगा रहे हैं, पूरे इसमें देख रहे हैं। जहाँ कहीं नहीं ढकी हुई है तो सभी लगे हुए हैं अपने अपने काम पर। तो जहाँ कहीं 1-2 जगह थोड़ा सा समस्या रही है, जहाँ पानी इकट्ठा हो गया है, तो वहाँ उनको बोल दिया है आड़तियों को भी अपनी लेबर लगाकर इनको फटाफट सुरक्षित करें फसल को। मौके पे इस समय भी आप निरीक्षण कर रहे हैं? हाँ तो निरीक्षण के दौरान कोई कमी पेशी कहीं किसी किसान ने कर रहे हैं? नहीं, ऐसा कोई किसान ने नहीं आया। सभी को पता है अभी एकदम बारिश शुरू हो गई है, किसान भी इस बात को समझते हैं। अभी पहले परमात्मा की मार थी, कुछ इसमें बीमारी आ गई डोडी की, और एकदम मौसम खराब हो गया। हमने किसानों के ग्रुप में और आड़तियों के ग्रुप में पहले से ही मैसेज कन्वे किया हुआ था भी 2-3 दिन मौसम खराब है तो आप अपनी फसल लेकर ना आए। परंतु आज सुबह पहले मौसम खुल गया था तो उसको देखकर अराइवल मंडी में आनी शुरू हो गई। जो 2-3 दिन से माल रुका हुआ था वो एकदम से स्पीडली आया है मंडी के अंदर और आया है। तो जैसे ही उसका मॉइस्चर कम करने के लिए कुछ किसानों ने अपनी फसल की डेयरी थोड़ा खोल कर रखी हुई थी, तो जिससे एकदम मौसम ख़राब होने से वो डेयरियों को इकट्ठा करवाया जा रहा है। अब हम करवा रहे हैं उसको। तो आड़तियों द्वारा देखो आपके सामने ही है, तरपालें वगैरह डाली हुई हैं। क्या अपील रहेगी सर? हाँ, मेरी किसान भाइयों से यही अपील रहेगी, क्योंकि आज बारिश काफ़ी अच्छी हुई है, जिससे थोड़ा बहुत धान में मॉइस्चर अधिक गेन कर गया है। तो अभी इनको थोड़ा सुखाने के लिए जगह पूरी है, तो आप अभी मंडी में ना आए। मैं भाइयों से यही अपील करूंगा कि वो अभी 1-2 दिन थोड़ा मौसम को साफ होने दें, उसके बाद अपनी फसल लेकर आएँ ताकि उचित मूल्य मिल सके।